मैं गई आखर नगरी में, मैं गई आखर नगरी में सुंदर कल्पनाओं की डगरी में। सुंदर नगरी थी वो ऐसी, देखी नहीं कहीं थी वैसी। सुंदर सुंदर लोग वहां थे, कुछ अंग्रेजी कुछ तुर्की थे। वहां देखा एक लफ्ज को, चुप चुप सा था बैठा वो। फटे पुराने थे कपड़े उसके, निशान सर पर गहरे उसके। आंखों में थी थकावट सी, ओठों पर थी सिहरन सी। बातें गहरी सागर सी, आंखें सुंदर व्योम सी। बूढ़ा साधा हुआ पड़ा वो, था थोड़ा सहमा सहमा वो। ठोकर उसको मार रहे, खोटी खरी सुना रहे। मुझको उस पर तरस आया, उसकी तरफ कदम बढ़ाया। मैंने उसका नाम पूछा, क्या करते हो काम पूछा। मुझको सुन वह रुक ना पाया, उसने अपना नाम बताया। बोला कहते मुझे तहजीब, कदर करते नवाब लेखक अदीब। हाय, यह सुनकर मैं घबराई, हालत देख मैं बौर आई। उसको एक जगह बिठाया, पानी मैंने उसे पिलाया। बरसों से था भूखा वो, बरसों से था भटका वो। तन पर थी लाखों चोटें, जख्म भी थे मोटे मोटे। यह देख मैं रह ना पाई, उससे पूछा ऐसा क्यों भाई। क्यों है ऐसी दशा तुम्हारी, क्यों है आंखें भारी भारी। क्या है किया तुमने ऐसा, जो दंड मिला तुमको ऐसा। यह सुनकर वह रोने लगा, दास्तान अपनी वह कहने लगा। कहने लगा सुनो ए नारी, सुंदर सुशील प्यारी प्यारी। क्योंकि तहजीब बोलेगी तो ऐसे ही बोलेगी। कहने लगा सुनो ए नारी, सुंदर सुशील प्यारी प्यारी। ना था हाल कभी मेरा ऐसा, दीनहीन भिखारी जैसा। जन्म लिया था सभ्यताओं से, पाला पोसा था बातों ने। रोता रोता बोल रहा था, दिल में जो है खोल रहा था। मेरे मित्र थे बहुत से, संवेदना प्रेम शांति से। पर कोई मुझे बचा ना पाया, वक्त ने ऐसा हाल बनाया। गिलगमेश की यात्रा से महाभारत के रण तक, रामायण की सीता से कश्मीर की आसिफा तक। हर वक्त हर पल में, इसी वक्त आज या कल में, मेरा ही तो हरण हुआ था, मेरा ही तो मरण हुआ था। मुझ पे ही तो जख्म लगे थे, इल्जाम मुझ पर ही तो लगे थे। हर पल मुझे सताया जाता, मासूमियत को हराया जाता। हर प्राणी को सिखाया जाता, मासूमियत को हराया जाता। मेरे नाम की आड़ में, घर मंदिर जग दुनिया में। हर प्राणी को हराया जाता, मासूमियत जुठलाया जाता। इसलिए मुझे बाकी लोग देते ठोकर, कहते कर्म भोग। पर मैं कहूं तुम्हें सच्ची बात, तहजीब हो मेरे अलग ठाट। मेरा मतलब ऐसा है, सुना नहीं वैसा है। मुझको है जो अपनाते, वही मनुष्य बन जाते। मुझसे ही तो अदा है पाते, मुझसे ही सब प्रेम है पाते। रो रो कर वह था बोल रहा, दिल था उसका डोल रहा। बोला कहते मुझे तहजीब, कदर करते नवाब लेखक अदीब। धन्यवाद।